महाकाल मेरे सभी भाइयों को गाइस आज के ब्लॉग की शुरुआत मैं फिर कर रहा हूँ रास्ते से, क्योंकि गाइस मेरे दोस्त वगैरह गए थे गणेश जी देखने के लिए नई सड़क पे। बहुत सारे छोटे छोटे गणेश जी लग गए हैं अभी। तो गाइस चलिए देखते हैं क्या सीन है। तब तक के लिए बाय। तो गाइस देखिए माधव कॉलेज से कंस्ट्रक्शन का काम ख़त्म होने वाला है। बस थोड़ी ही दिनों में आपको ये माधव कॉलेज का नया लुक देखने को मिलेगा। और उस पर गस्पाइस कैसे कर रहा है तो गस्पाइस जैसे मिस्त्री भाजपा का नचपाई बैगी के लिए बसपाए। बहुत बढ़िया बढ़िया गणेश जी बन रहे हैं। और उसके बगल में ही एक और वर्कशॉप है। गाइस देखिए यहाँ पर भी अच्छे अच्छे गणेश जी बन रहे हैं। तो गाइस इसका एड्रेस है त्रिवेदी नर्सिंग होम के यहाँ पर और लक्ष्मण शुल्क कला केंद्र। तो गाइस आप आ सकते हैं अगर लेना हो तो। मैं आपको भी बहुत सारी हिडन वर्कशॉप भी दिखाऊंगा अपने ग्वालियर की। और मैं आपको एक और दिखाऊंगा कि वैसे पता तो रहता है बहुत लोगों को, पर बहुत लोगों को ये भी नहीं पता कि हमारे खल्लाजीपुरा के राजा और हमारे ग्वालियर का राजा मतलब अखिलेश्वर के गणेश जी कहाँ पर बनते हैं। तो गाइस इसका भी एक ब्लॉग आएगा। तब तक के लिए गाइस देखिए इस बजरी और है ना गिट्टी वगैरह के चक्कर में कितना ट्रैफिक हो रहा है। देखिए पूरे रोड पे ये हमारी त्रिवेदी की नई सड़क वाली रोड है। हमारे रीजनल टॉपिक पे पहुंच चुके हैं। और गाइस आज मेरे को स्कूल भी जाना है, इसलिए गाइस फिर मैं स्कूल भी जाऊँगा। जैसे ही मैं रीजनल के आगे पहुँचा था वैसे ही मुझे गणेश जी दिखना चालू हुए थे। तो गाइस अभी देखिए गाइस मैं रीजनल पे पहुँचा हूँ। तो गाइस शुरू में इतने बड़े बड़े गणेश जी हैं। देखिए गाइस अंदर और भी होंगे। बहुत ही प्यारे प्यारे गणेश जी हैं। इनको आप इनको है ना लेने के लिए आप आ सकते हैं नई सड़क पे। देखिए गाइस ये हमारे बड़े भाई की शॉप है, तो आप बाय करने के लिए आ सकते हैं यहाँ पर। मैं बड़े बड़े गणेश जी बन रहे हैं यहाँ पर। और आपको लेना हो तो आप हरी निर्मल के आगे पहाड़ वाली पीछे आ सकते हैं। और हमारे घर के भी गणेश जी यहीं से आते हैं। और गाइस प्लीज़ मैं आपसे विश कर रहा हूँ कि इस बार पीओपी के गणेश जी को मत लेना, क्योंकि उनको सिराने में बहुत ही ज़्यादा परेशानी आती है। गाइस नहीं गाइस ये बाबा की दुकान है, इन पर बहुत ज़्यादा ही अच्छे अच्छे गणेश जी बन रहे हैं। देखिए गाइस यहीं भी आपको दिख रहे होंगे। गाइस देखिए यहाँ की अभी शॉप लगी नहीं है, लगने वाली है। चलिए गाइस आगे चलते हैं। और गाइस देखिए यहाँ पर भी बने हैं बहुत ही ज़्यादा सुंदर सुंदर गणेश जी, नागवंश वाले, चूहे वाले। और गाइस देखिए यहाँ पर पंडाल लग गया है, पर ये गणेश जी बैठाने के लिए नहीं है इस पंडाल शायद, ये तो गणेश जी रखने के लिए है। उस पर फिर बहुत सारी भाई जी गाइस ग्रीन गणेशा, जी गाइस ग्रीन गणेशा हमारे ये प्योर मिट्टी से बनते हैं ये वाले गणेश जी। और अगर आपको 7 दिन के लिए बिठाना है गणेश जी तो गणेश जी के साथ एक गमला भी आता है, तो आप उनको आप ग्रीन गणेशा कह सकते हैं। तो गाइस हो सके अगर आप 7 दिन के लिए गणेश जी डालते हैं तो ये वाले गणेश जी लाना। इनका एड्रेस है ये फिल्मिस्तान मॉल, पहले ये टॉकीज था अब ये मॉल हो गया है। लेकिन गाइस मेरे को पता ही नहीं चला और मैं जल्दी जल्दी पहाड़ा वाली माता पे आ चुका हूँ। गाइस देखिए यही था पावर ऑफ मोबाइल, देखिए मोबाइल चलाने वाले कीड़े। गाइस देखिए मैं जल्दी जल्दी यहाँ तक आ चुका हूँ आपके लिए ब्लॉगिंग करते हुए। और गाइस रोड पे वैसा भी लगता है थोड़ा बहुत, लोग कहते हैं कुछ नहीं होता ब्लॉगिंग से। तो गाइस इनको बताना है अपन को एक दिन कि ब्लॉगिंग से क्या क्या हो सकता है। देख सकते हैं यही है हमारी ग्रीन गणेशा। गाइस ऐसे लौटते हम फिर से आ चुके हैं वहीं पर गणेश जी बन रहे हैं वहाँ पर। गाइस अम्मा भी बेच रहे हैं गणेश जी। गाइस ये दादी भी बेच रहे हैं गणेश जी, छोटे छोटे मूर्तियाँ। तो गाइस आप भी ले सकते हैं, हेल्प करो। गाइस बड़े बड़े दुकानों से तो आप पैसा लेते हो, इस बार छोटी छोटी दुकानों से भी लेके देखो कि उनको कितनी खुशी होती है।
देखिए ये हैं चूल्हा वाले गणेश जी। वैसे अगर आपको इन वाले गणेश जियों को क्या कहते हैं तो आप कमेंट में बताएं। देखिए हैं तो गाइस आप जा सकते हैं। कमेंट में बताइए अब मेरे मोबाइल पकड़ने का तरीका सही है कि अभी भी पहले जैसे ही हिलता है कैमरा। गाइस मैं 2-3 दिनों से ब्लॉग बना रहा था वाइट कैमरा में। अगर वाइट कैमरा में सही क्वालिटी नहीं आ रही थी पर आपको सही आ रहा था, ऐसा दूर हो रहा था। पर उसमें जो मैं बोल रहा था ना उसमें ऐसा लग रहा था कि मैंने वॉइस ओवर करा है। इस चक्कर में गाइस तो मैं अब वाइड एंगल से ब्लॉग नहीं बना सकते हैं। तो गाइस आप मैं आ तो गया पर ये वाली रास्ता की हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। तो गाइस देखिए यहाँ की भी तो हालत कितनी ख़राब है, पूरी कीचड़ हो रहा है। देखिए गाइस रास्ता पूरी खुदी डली है जब है ना वो हुआ था ना। और गाइस कमेंट करेंगे गाइस मैं शॉर्ट वीडियो भी बनाना चालू करूँगा। और ये गाइस वैसे भी मैं लॉन्ग बना रहा हूँ और ID 8 है मेरा ब्लॉगिंग का। चलिए चलते हैं। हाँ जी मोंगे डॉक्टर वाली गली। गाइस यहाँ तक पूरा एरिया है ना, यहाँ से लेकर और हमारे घर तक, चौक तक, चौराहे से लेकर चौक तक, चौक से लेकर यहाँ तक पूरे ये हमारे गणेश चौक में आता है एरिया। और हम चल रहे हैं और ये मिले हमें करण भाई। मैं वैसे ही चलते चलते आ गया था तो यहाँ पर हमें देखिए ग्वालियर 4 राजा। तो गाइस अगर किसी को पता हो ये वाले गणेश जी कहाँ से हैं, ये सरप्राइज़ है। ये 2 गणेश जी बड़े बन रहे हैं, आप कमेंट में बताइए। देखिए गाइस ग्वालियर 4 राजा। ठीक गाइस हमारे यहाँ पर भी लग चुके हैं गणेश जी। देखिए गाइस कितने सुंदर सुंदर गणेश जी हैं। तो गाइस फाइनली फिर मैं चलते चलते आ चुका हूँ खल्लासीपुरा के क्वार्टर पे देखने के लिए हमारे गणेश जी कितने बन गए हैं। और खल्लासीपुरा के गणेश जी की मैं आपको अपडेट दिखाऊंगा। तो देखिए खल्लासीपुरा के राजा भी बन गए हैं, वाइट कलर पुट्टी हो गई है अभी। चलिए गाइस हम अपने गणेश जी देखने चलते हैं। तो गाइस ये 3रे नंबर पर हमारे गणेश जी। गाइस हमारे गणेश जी बन चुके हैं, बस थोड़ा बहुत काम और रह गया है। तो गाइस हमने गणेश जी देख लिए हैं। तो चलिए गाइस अब चलते हैं। गाइस देखिए यहाँ पर भी बन रहा है गणेश जी। देखिए गाइस छोटे छोटे कितने प्यारे प्यारे गणेश जी हैं। तो गाइस टेंट लग गया है, अभी मेरा लगा नहीं है, सामान आ गया है। गाइस चलिए आ रहा है। गाइस देखिए टेंट का सामान आ गया है, पर रात में गाड़ी वगैरह नहीं हटने के कारण हम भी टेंट नहीं लगा पाए। गाइस कर लिए थे हमने टेंट का सामान, अंदर रखवा दिया था। गाइस हम सब ने और उत्तम पांडे गए, हमने सामान रखवा दिया है। फिर अब जाएंगे हम शाम को शायद झूलेलाल भवन की यात्रा में। अभी गए थे तो मेरे पास मोबाइल नहीं था इसलिए ब्लॉग नहीं बना पाया था। तो गाइस तब तक के लिए बाय। हेलो गाइस वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो गाइस आज अभी हम जा रहे हैं देखने की हमारी डीजे की गाड़ी कहाँ पर कैसी है। किसको किसको धीरे धीरे बैठे आओ सब थोड़ी बैठ पाऊंगा। तू जानवर में बैठ, तू वहाँ पर बैठी आगे, ठीक है। तो गाइस अभी हम आए थे डीजे देखने के लिए। हमारा डीजे बन गया है कि नहीं बना तो है ना, हमको भैया वगैरह ने बुलाया, उत्तम पांडे भैया वगैरह ने। तो जी हमारे डीजे था, पर बाद में बता रहे हैं कि ये भी नहीं है, इससे भी बड़ा डीजे है हमारा। तो गाइस अभी हम जा रहे हैं फिर अपने गणेश जी देखने के लिए। तो चलिए गाइस चलते हैं। तो गाइस बहुत सारे जने हो गए गाइस। तो गाइस बहुत सारे जने हो गए गाइस बजने की। गाइस भैया पीछे लटक गए, रखे पाँव से तक गाइस बहुत मजा आ रहा है गाइस। ओ करिया भी बेटा, करिया भी बेटा, करिया भी बेटा। 5 रही होंगी, पैसे आराम से निकालने पड़ेगी। 6 एक गाड़ी पे 6 है ऐसे भाई। सब नहीं दिख रहे हैं, लो बाइट कैमरा गणपति बाप्पा चलो कल्लाजीपुरा के क्वार्टर में
सबके सामने उतरेंगे 6 जने। पाँच है पर अपनी कार आ गई। 3 4 5 6 सब पहुंच चुके हैं यहाँ पर 60 रुपए देखने के लिए। ये भाई हैं अपने छोटे भाई हमारे सब्सक्राइबर मिले हमें यहाँ पर कराए देख लिया था। तो गाइस अगर आपको आज का ब्लॉग पसंद आया तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट ब्लॉग में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय।